Dear students, I am Dr. Sukumar Saini, Associate Professor in Mathematics in BLJS College, Toshan. Today I will deliver lecture on some functions on phi, some theorems on phi function, Euler phi function. For the students of BA, BSc, second sem, first year, theorem 1 we have done. The statement is, if P is prime and K be any positive integer, then phi P to the power K equal to p की पावर k में से p की पावर k माइनस वन घटा दो, जो बचेगा उतने phi की वैल्यू आएगी, या p की पावर k माइनस वन इंटू p माइनस वन कर दो, या p की पावर k वन माइनस वन बाई पी कर दो. नेक्स्ट थ्योरम इज Euler's फंक्शन phi इज ए मल्टीप्लीकेटिव फंक्शन. Or if m and n are relatively prime, then phi mn equal to phi n into phi n. For m equal to 1 or n equal to 1, the result is obviously or nahi hai bhai sahab. For m equal to 1 and n equal to 1, the result is obviously true, as phi of 1 इक्वल टू 1 होता है. ठीक. फॉर m ग्रेटर देन 1 एंड n ग्रेटर देन 1, लेट अस अरेंज द इंटीजर्स 1 2 3 अप टू mn इन m कॉलम्स एंड n अरेंज करेंगे. एम एन नंबर्स हैं, एम कॉलम्स एंड एन रोज एज फॉलोज. लेट अस अरेंज द इंटीजर्स 1 2 3 एम एन एम गुणा एन इन एम रोज एंड एन कॉलम्स एज फॉलोज 1 2 r m. एम रोज है ये, एम रोज. एक मिनट. इन एम कॉलम्स, एम कॉलम है ये. ठीक. एम कॉलम्स और एन एन रोज. पहली रो, दूसरी रो कैसे अरेंज की, एम प्लस वन, एम प्लस टू, एम प्लस आर और एम प्लस एम. ठीक. एम में फिर एम ऐड कर दिए. ठीक. एंड सो ऑन. फिर क्या किया इसने, एन माइनस वन एम प्लस वन. टोटल एन हो गई ना, एक एम वन एम टू एम थ्री एम फोर एम. तो एम कितनी बार आ गया, एन माइनस वन टाइम प्लस वन. तो एन माइनस वन एम प्लस टू, एन माइनस वन एम प्लस आर और एम एन सेट वन. नाउ फाई ऑफ एम एन नंबर ऑफ इंटीजर्स दैट आर रिलेटिवली प्राइम टू एम एन एंड लेस देन एम एन. ओके. नंबर ऑफ इंटीजर्स दैट आर रिलेटिवली प्राइम टू एम एन इक्वल टू नंबर ऑफ इंटीजर्स दैट आर रिलेटिवली प्राइम टू बोथ एम एंड एन. Number of integers that are relatively prime to both m and n. Therefore, GCD of a comma bc is equal to 1 if and only if GCD ab equal to 1 and GCD
AC equal to 1. Consider the entries in the rth columns of 1. That is rth column. Consider the entries in the rth column of 1, that is r m plus r n minus 1 m plus r. The entries of seconds, the second order. Form an AP of n terms, total kitni term hai n, with common difference m, m common difference n. ये r r r तो है, m common difference relatively prime to n. m और n क्या है, relatively prime. Also each term of seconds is relatively prime to m. But also each term of second is relatively prime to m if and only if r comma m equal to 1. Also each term of seconds is relatively prime to m if and only if GCD of r and m is 1, coprime, r or m coprime. Each term of third second is relatively prime to m. जैसे r और m रिलेटिवली प्राइम है, m प्लस r और m रिलेटिवली प्राइम है, n माइनस 1 m और r रिलेटिवली प्राइम इफ एंड ओनली इफ r m इज को प्राइम. बट r m इज को प्राइम और phi m वैल्यूज ऑफ r. Phi m values of r, but r comma m are coprime for phi m values of r. Thus out of m columns, column m hai, there are exactly phi m columns in which every integer is relatively prime to m. Total column first में कितनी है, m है. Out of m columns कहता है, therefore thus out of m columns there are exactly phi m columns in which every integer is relatively prime to m. Now we shall prove that each of the phi m columns obtained above contains phi n integers which are relatively prime to m. In relation to the n entries are in AP. Now we shall prove that each of the phi m columns obtained above contains phi n integers which are relatively prime to n.
फाइव एन इंटीजर्स, जो फाइव एन कॉलम्स हैं ना ऑब्टेंड अबव कंटेंस फाइव एन इंटीजर्स विच आर रिलेटिवली प्राइम टू एन इन रिलेशन सेकेंड्स द एन एंट्रीज आर इन ए पी, ठीक है, विद कॉमन डिफरेंस एम, एज एम एन और एम और एन क्या को प्राइम है, सो एम एन क्या को प्राइम है, सो नो टू ऑफ दीज एन एंट्रीज नॉट टू ऑफ दीज एन एंट्रीज आर कंग्रुएंट मोड एन इन एग्जाम इन रिलेशन टू द एन एंट्रीज आर इन ए पी विद कॉमन डिफरेंस एम एज एम और एन क्या को प्राइम दे रखा है, सो नो टू एंट्रीज, सो नो टू ऑफ दीज एन एंट्रीज हैं, सो नो टू ऑफ दीज एन एंट्रीज आर कंग्रुएंट मॉड्यूलो एन, सो नो टू ऑफ दीज कितनी एंट्रीज हैं एन, नो टू ऑफ दीज एन एंट्रीज आर कंग्रुएंट मॉड्यूलो एन, देयरफॉर दीज एंट्रीज आर कंग्रुएंट मॉड्यूलो एन टू द एंट्रीज ऑफ द सेट, सो देयरफॉर दीज एंट्रीज आर कंग्रुएंट मॉड्यूलो एन टू द एंट्रीज ऑफ द सेट एन के नहीं है कंग्रुएंट मॉड्यूलो एन, लेकिन यहाँ तक है जीरो वन टू एन माइनस वन तक इन सब मॉड्यूल किसी न किसी ऑर्डर में होंगे। नाउ वी नो डैट इफ ए कंग्रुएंट बी मॉड एम एन, नाउ वी नो डैट इफ ए कंग्रुएंट बी मॉड एन देन ए और एन क्या को प्राइम होता है, इफ एंड ओनली बी और एन को प्राइम हो, वी नो डैट फ्रॉम कंग्रुएंस हमने किया है कि अगर ए कंग्रुएंट बी मॉड एम एन हो देन ए एन ए और एन को प्राइम होता है इफ एंड ओनली कब होता है ये बी और एन को प्राइम हो, दिस इंप्लाइज दैट आर कॉलम्स रिमेन्स एज मैनी इंटीजर्स आर कॉलम्स यहाँ तक दिस इंप्लाइज that r columns contains as many integers which are coprime to n as in the set 0 1 2 3 up to n minus 8 but in the set 0 1 2 3 up to n minus 8 the number of integers which are coprime to n are 5n पर कह रहे हैं फाइव एन बराबर, दिस इंप्लाइज दैट आरथ कॉलम कंटेन्स एज मैनी इंटीजर्स विच आर को प्राइम टू एन एज इन दिस सेट 0 1 2 3 n-1 बट इन द सेट 0 1 2 3 n-1 the number of integers which are coprime to n are 5n n से छोटे हैं सारे 0 1 2 3 पता है but in the set 0, 1, 2, 3, up to n minus 1, the number of integers which are coprime to n are 5n. Hence, the rth column contains 5n. Hence, the rth column
ये आर्थ कॉलम, दिस इज आर्थ कॉलम, दिस आर एन प्लस आर एन माइनस वन एन प्लस आर है, ठीक है। हेंस द आर्थ कॉलम कंटेन्स फाइव एम फाइव एन इंटीजर्स विच आर कोप्राइम टू एन। कितने इंटीजर्स कंटेन कर रहे हैं आर्थ कॉलम? फाइव एन इंटीजर्स जो कोप्राइम है एन के। दस इन अरेंजमेंट वन द नंबर्स विच आर कोप्राइम टू बोथ एम एंड एन आर फाइव एम इंटू फाइव एन। दस इन द दस इन अरेंजमेंट वन द नंबर ऑफ दस इन अरेंजमेंट वन द नंबर विच आर कोप्राइम टू बोथ एम एंड एन आर फाइव एम इंटू फाइव एन। हेंस टू अरेंजमेंट वन देयर आर फाइव एम इंटू फाइव एन इंटीजर्स विच आर कोप्राइम टू एम एन। हेंस क्या हो गया? हेंस टू अरेंजमेंट वन देयर आर फाइव एम इंटू फाइव एन इंटीजर्स विच आर कोप्राइम टू एम एन। हेंस इन अरेंजमेंट वन देयर आर फाइव एम इंटू फाइव एन इंटीजर्स विच आर कोप्राइम टू एम एन। देयरफॉर if an integer is coprime to m and n then it is also coprime to their product mn. If an integer is coprime to m and n, m or n ke coprime ho, if kyunki ek minute, hence to arrangement 1 there are five m into five n integers which are coprime to m n. The numbers which are coprime to both m and n are five m into five n. Hence this is a reason there hai, kyunki if an integer is coprime to m and n dono ke, kyunki if an integer is coprime to m and n then it is also coprime to their product mn. m ke bhi coprime hai aur n ke bhi, to product ke bhi hoga. Okay, if an integer is coprime to m and n then it is also coprime to their product mn. Okay. But by definition of Euler's phi function, the number of integers which are coprime to mn. Hence, but by definition of Euler's phi function, the number of integers which are coprime to mn or phi mn. So this proves that phi mn equal to phi m into phi n. अब इसको हम इस property को multiplicative property है. Euler function is a multiplicative function. Corollary करते हैं, if a1 a2 a r are pairwise relatively prime. अगर a1 if a1 a2 ar are pairwise relatively prime या coprime, यानी a1 a2 relatively prime है, a2 a3 relatively prime है,
AR, AR tak are pairwise relative prime, then phi of A1 into A2 into AR. Wait a minute. If N1, A1 A. If N1, N2, NR are relatively prime, then phi of N1 into N2 into N are equal to phi of N1 guna phi of N2 guna phi of N3 guna and so on phi of NR. So next theorem is, for any positive integer n greater than 1, phi of n is equal to product p divides n. Phi n kya hoga? Product y in factors ka 1 minus 1 by p. कब तक है ये प्रोडक्ट? जब तक ये p n को डिवाइड करता है, p डिवाइड है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी 2011. और इसको रीस्टेट करते हैं, इफ द इंटीजर n ग्रेटर देन 1, n क्या है? एक से बड़ा है, एज द प्राइम फैक्टराइजेशन, फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक, अगर n एक से बड़ा है तो उसको हम यूनिक वे से, वन एंड ओनली वन वे से प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हैं. इफ द इंटीजर n ग्रेटर देन 1 हैज द प्राइम फैक्टराइजेशन n इक्वल टू p1 की पावर k1, p2 की पावर k2, pr की पावर kr, देन आयलर फाई फंक्शन ऑफ n इज इक्वल टू p1 की पावर k1 माइनस p1 की पावर k1 माइनस 1, ठीक, इनटू p2 की पावर k2 माइनस p2 की पावर k2 माइनस 1, ठीक, सो ऑन pr की पावर kr माइनस pr की पावर kr माइनस 1 इज इक्वल टू n 1 माइनस 1 बाई पी 1 एन एन टाइम 1 माइनस 1 बाई पी 1 1 माइनस 1 बाई पी 2 1 माइनस 1 बाई पी आर. प्रूफ, लेट एन इक्वल टू पी 1 की पावर के 1 पी 2 की पावर के 2 पी आर की पावर के आर बी द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ एन. लेट फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक से हम n, कोई n ग्रेटर देन 1 है तो उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में फैक्टराइज कर सकते हैं. कैसे? p1 की पावर k1, p2 की पावर k2, p r की पावर kr विद द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ n. नाउ सिंस p1 की पावर k1, p2 की पावर k2, p3 की पावर k p3 की पावर k2, सो ऑन p r की पावर kn इसको प्राइम. नाउ p1 की पावर k1 कॉमा p2 की पावर k2 कॉमा p3 की पावर k3 कॉमा एंड सो ऑन कॉमा p r की पावर kr इसको प्राइम. दैट इज ऑल pi आर डिस्टिंक्ट प्राइम्स. ये सारे जितने pi अलग अलग प्राइम हैं, इसलिए आप इनकी phi of n इक्वल टू phi of p1 की पावर k1, p2 की पावर k2, p3 की पावर k3, pr की पावर kr लिख सकते हैं. पर ये क्योंकि phi mn इक्वल टू phi m इंटू phi n होता है, मल्टीप्लीकेटिव रोल लगता है, आयलर phi फंक्शन इज मल्टीप्लीकेटिव, तो phi p1 की पावर k1, phi p2 की पावर k2, phi एक कॉल कर लिया, बाकी को एक यूनाइट रखा, फाई पी वन की पावर के वन, फाई पी टू की पावर के टू, फाई पी थ्री की पावर के थ्री, पी आर की पावर के आर. फिर अगला स्टेप फिर चलाया, फाई
5p1 की पावर k1 इंटू 5p2 की पावर k2 इंटू 5p3 की पावर k3 सॉन pr की पावर kr, क्योंकि p1 की पावर k1 इंटू p2 की पावर k2 इंटू p3 की पावर k3 इंटू ये इंटू नहीं है कॉमा है कॉप्राइम है सारी, क्योंकि P1 की पावर K1 कॉमा P2 की पावर K2 कॉमा P3 की पावर K3 कॉमा PR की पावर KR और कॉप्राइम, ठीक हो गया। प्रोसीडिंग लाइक दिस वी गेट φn इक्वल टू अलग अलग होंगे P1 की पावर K1 P2 की पावर K2 PR की पावर KR, इज इक्वल टू P1 की पावर K1 1-1 बाई P1 P2 की पावर K2 1-1 बाई P2 सॉन PR की पावर KR 1-1 बाई PR यूजिंग थ्योरम। इक्वल P1 की पावर K1 P2 की पावर K2 PR की पावर KR 1-1 बाई P1 1-1 बाई P2 1-1 बाई PR इज इक्वल टू प्रोडक्ट K इक्वल टू 1-N 1-1 बाई PR P1 है ये PI N और ये टोटल ये प्रोडक्ट I इक्वल टू 1-P I इक्वल टू 1-P P है क्या ये 1-1 बाई PI R ये N प्रोडक्ट I इक्वल टू 1-R 1-1 बाई PI कितने हैं P1 P2 PR है, ठीक। पहले तो N है, N एक्सप्रेशन लिखा था अपने P1 की पावर K1 P2 की पावर K2 PR की पावर KR, ये तो N था क्योंकि N को हम फैक्टराइज कर देते हैं एज ए प्राइम फैक्टर, और ये आपके फैक्टर्स की गुणा है तो प्रोडक्ट है ये I रनिंग फ्रॉम 1-R 1-1 बाई PI और φn इक्वल टू N प्रोडक्ट 1-1 P देन P डिवाइडेड रिमार्क है द अवर रिजल्ट कैन बी रिटन φn इज इक्वल टू n क्या होता है P1 की पावर K1 K1 प्लस 1 P2 की पावर K2 प्लस 1 PR की पावर KR प्लस 1 है इंटू P1-1 P2-1 PR-1, ठीक है। नेक्स्ट थ्योरम है फॉर n ग्रेटर देन 2 φn इज एन इवन इंटीजर, n क्या 2 से बड़ा है तो φn एक इवन इंटीजर निकलेगा। केस 1 लेट n इक्वल टू 2 की पावर k, पर k क्या है 1 से बड़ा है, दैट इज n इज पावर ऑफ 2 ओनली, 2 की पावर है, देन फाई ऑफ एन इज इक्वल टू फाई ऑफ 2 की पावर के, और ऊपरली थ्योरम से क्या हुआ 2 की पावर के 1-1 बाई पी यहाँ 2 है 2 की पावर के 1-1/2 2 की पावर के इंटू 1/2 इक्वल 2 की पावर के -1 है।
since k is greater than 1, therefore 2 k power k minus 1 is even. Therefore, phi n equal to 2 k power k minus 1 equal to an even integer. This phi n is even if n greater than 2. Case number 2 hai, when n is not a power of 2, then n is divisible by an odd prime p, say. When n is not a power of 2, 2 ka power n, then n is divisible by an odd prime p, say. Let n equal to p k power k into m, divisible, division laga diya is pe p k power k. There exists some integer m such that n equal to p k power k into m, where k is greater than equal to 1 and p k power k or m kya coprime. Therefore phi n equal to phi of p k power k into m. Multiplicative rule kya, phi is multiplicative function, so phi of p k power k into phi of m, or phi of n equal to p k power k 1 minus equal to p into phi m. Phi of p k power k तो क्या लिख सकते हैं, p k power k 1 minus 1 by p थ्योरम की है into phi m, और phi n equal to p k power k minus 1 p minus 1 into phi m. ठीक है, p एक ऊपर चले गया, p की पावर k माइनस 1 हो गया, p माइनस 1 इंटू फाइव एम. नाउ p इज ऑड प्राइम, दो चीज़ें लिखी हमने, p को पहले इवन प्राइम दिया था, p को ऑड प्राइम दिया है, इम्प्लाइज p माइनस 1 इज एन इवन प्राइम, इवन नंबर, तो इम्प्लाइज p माइनस 1 इज इक्वल टू 2t मल्टीप्ल ऑफ 2. दस इक्वेशन 1 बिकम्स, इक्वेशन 1 है, फाइव एन इक्वल टू 2t p की पावर k माइनस 1 इंटू फाइव एम, क्योंकि p माइनस 1 पर 2t लिख दिया इसने, 2t p k माइनस 1 है इंटू 2t फाइव एम, और ये 2 आ गया इसलिए इवन हो गया, तो इज इक्वल टू इवन, phi n इज इवन, एंड phi n इज इवन व्हेन n ग्रेटर देन 2.